हेलो मिस्टर प्रमोद जी, आपके लिए कॉल है। प्लीज कॉल को रिसीव कर लीजिए। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। आपको चाहने वाले किसी ने तहे दिल से याद किया है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। मिस्टर प्रमोद जी, प्लीज पिक अप द कॉल।